दुनिया में 90% लोग एक ऐसे पिंजरे में कैद हैं जिस पिंजरे पर लिखा है लोग क्या कहेंगे। सबसे बड़ा रोग क्या कहेंगे लोग। इस एक लाइन ने न जाने कितने लोगों के सपनों को तोड़ा है। अगर आप भी इस रोग के शिकार हैं तो एक बार खुद को आईने में देखो और सोचो, क्या अब लोग कुछ कह नहीं रहे? लोग तो तब भी बोलेंगे जब तुम कुछ नया करोगे, और तब भी जब तुम घर पे खाली बैठे हो। इस बात को कभी मत भूलो कि लोग इंतजार कर रहे हैं कि तुम हारोगे कब, मगर तुम्हारा परिवार बेसब्री से इंतजार कर रहा है कि तुम जीतोगे कब। अब ये आपके ऊपर निर्भर करता है कि तुम लोगों के इंतजार को सच करोगे या अपने परिवार को